بسم وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. صدر اجلاس، علماء اکرام، سامعین اعزام اور خواتین اسلام، اللہ کے فضل اور مہربانی سے بہترین خوبصورت سی محفل جمی ہے. اس کے لیے میں ذیلی جمعیت اہل حدیث کے ذمہ داران اور مسجد خلیل اللہ کے ذمہ داران کو مبارکبادی دیتا ہوں. اللہ آپ کو اس کے لیے جزائے خیر عطا فرمائے. محترم حاضرین، مجھے جو عنوان دیا گیا ہے وہ ہے خاندان کی تعمیر میں عورتوں کا کردار، یعنی خاندان کو بہتر بنانے کے لیے عورتیں کیا کیا کر سکتی ہیں. اس تعلق سے انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے سامنے مختصر وقت میں کچھ باتیں پیش کروں گا. پہلی بات تو یہ ہے کہ خاندان یہ کس سے بنتا ہے؟ یہ ہماری ایک سوسائٹی ہے، ایک معاشرہ ہے. معاشرہ کس سے بنتا ہے؟ خاندان سے بنتا ہے. اور خاندان کس سے بنتا ہے؟ گھروں سے بنتا ہے. اور گھر کس سے بنتا ہے؟ افراد سے بنتا ہے، گھر کے ممبرز سے بنتا ہے. تو گویا کہ خاندان کی تعمیر، خاندان کو بہتر بنانے کے لیے کس کی اصلاح کی ضرورت ہے، کسے بہتر بنانے کی ضرورت ہے؟ گھر کے افراد کو، خاندان کے افراد کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے. افراد خانہ اگر اچھے بن گئے، بہتر بن گئے، تو گھر بہتر بن جائے گا، اور گھر بہتر بن گیا تو خاندان بہتر بن جائے گا. خاندان اگر اچھا بن گیا، اس کی تعمیر تشکیل ہو گئی، تو پورا معاشرہ سدھر جائے گا، پورا معاشرہ سدھر جائے گا. محترم حاضری، خاندان کی تعمیر اور اس کی تشکیل میں، اس کی اصلاح میں عورت کا کیا کردار ہو سکتا ہے، کیا رول ہو سکتا ہے؟ عنوان میرا ہے، میں تو یہ کہوں گا، مجھے کہنے دیجئے کہ سب سے زیادہ ذمہ داری، سب سے بڑھ کر ذمہ داری خاندان کو سدھارنے کی، خاندان کی تعمیر کی، سب سے زیادہ ذمہ داری عورتوں ہی کی ہے. اس کی دلیل میں یہ دوں کہ آپ دیکھتے ہوں گے کہ کہیں بھی اسکول میں یا کہیں بھی تعلیم اور تربیت کی جگہ میں عام طور پر کون ہوتے ہیں؟ چھوٹے بچوں کو سنبھالنا ہو، ان کو سکھانا ہو، ان کو سدھارنا ہو، تو یہ عورتیں ہی ہوتی ہیں، عورتیں ہی ہوتی ہیں. اب چلے جائیے اسکولوں میں، اگر دو چار مرد رہیں گے تو 20-25 عورتیں رہیں گی. تو اس کا مطلب یہ ہوا
कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने औरतों की तख्लीक और अल्लाह औरतों की पैदाइश इस अंदाज में की है, अल्लाह ने उनके अंदर सुधारने की, संवारने की, तामीर की सलाहियत कूट कूट कर भर दी है। आप अपने घर का कभी मुशाहदा किया है? कभी मुशाहदा का मौका नहीं मिलता। क्यों? रात को हम 2 बजे सोते हैं और बेचारी 2 तक हमारा इंतज़ार करती हैं, और हम उठते हैं 10 बजे, और 10 बजे से पहले पहले वो कितने काम करके रहती है मालूम क्या? छोटे छोटे बच्चों को उठाती है, उसे इस्तिंजा पेशाब पाखाने कराती है, मुंह धुलाती है, ब्रश कराती है, नाश्ता तैयार करती है, नाश्ता कराती है, टिफ़िन तैयार करती है और स्कूल तक छोड़ के आती है। इतना काम तो आप दिन भर में नहीं कर सकते। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने औरतों की तख्लीक और पैदाइश में औरतों के अंदर वो सलाहियत भर दी है। कभी कभी देखिए, आप सोचिए कि बच्चे अगर छोटे छोटे बच्चे हों और बाप का इंतकाल हो जाए तो माँ उन बच्चों को बड़ी खूबी के साथ पाल लेती है, बड़े बना देती है, और जिनके बाप बचपने में इंतकाल हो जाए तो बच्चे बहुत बड़े बनते हैं। ये औरतों की तरबियत की वजह से, औरतों की तरबियत और उनकी तामीर की वजह से। उसके बरखिलाफ अगर बच्चों की माँ का इंतकाल हो जाए तो बच्चे किधर के भी नहीं रहते। ये तजर्बा की रवायत में बता रहा हूं। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने गोया कि औरतों की तख्लीक और पैदाइश ही तामीर और तरबियत के लिए की है, और सबसे ज्यादा तामीर और तरबियत औरतें ही कर सकती हैं, औरतें ही कर सकती हैं। मोहतरम हाजरीन, औरतों की कई शक्लें हैं, कई सूरतें हैं, और हर शक्ल और सूरत में औरत तामीर और तरक्की की जिम्मेदार है। माँ की सूरत हो तो औरत सबसे बढ़कर बच्चों की तामीर और तरबियत करती है। बीवी की सूरत हो तो इस शक्ल में भी अपने शौहर की खिदमत और उनकी तामीर और तरक्की में लगी हुई रहती है। बहन की सूरत हो, दादी की सूरत हो, खाला की सूरत हो, अलगर्ज औरत हर शक्लो सूरत में तामीर और तरक्की में बड़ा किरदार अदा करती है। सबसे बड़ी सूरत है, सबसे बड़ी शक्ल है औरत की माँ की शक्ल। माँ की शक्ल सबसे बड़ी शक्ल है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अभी जो मैंने सूरह अहज़ाब की आयत तिलावत किया था, सूरह अहज़ाब की आयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने औरतों से खास तौर पर खिताब करते हुए फरमाया कि वकरना फी बुयूतकुन, ऐ औरतें तुम अपने घरों में बरकरार रहो। तो औरतों का ठिकाना क्या है? घर है। बाजार, बड़े बड़े शॉपिंग मॉल्स, ये औरतों का ठिकाना नहीं है, औरतों की जगह नहीं है, औरतों की जगह घर है। शरीयत ने औरतों को घर में महदूद रखा है। क्यों? क्योंकि घर के अंदर ही इस इस्लाह का काम होता है, घर के अंदर ही तामीर का काम होता है, घर के अंदर ही हर तरह की दुरुस्तगी का काम होता है। कहीं फैक्ट्री में किसी इंसान की इस्लाह नहीं होती, किसी फैक्ट्री में किसी इंसान की तामीर तरबियत नहीं होती। तामीर और तरबियत और इस्लाह का काम सरासर घर में होता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने औरतों को घर में रखकर तामीर और तरक्की में, तामीर और इस्लाह की जिम्मेदारी अल्लाह ने डबल त्रिबल कर दी। हाजरीन, कभी कभी सोचता हूँ कि आज हम मगरिब से बड़े मरऊब हैं। मगरिब की, यूरोप और अमेरिका की एक एक बात को हम मिनोअन लेने की कोशिश करते हैं, और उसी की तकलीद में हमने अपने घर औरतों को घरों से बाहर कर दिया, नौकरी में लगा दिया, जॉब में लगा दिया। मैं कभी कभी सोचता हूँ, कसम अल्लाह की कभी कभी सोचता हूँ कि बेचारी औरतें घर के अंदर जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको जिम्मेदारी दिया है, जो नौकरी दिया है, जो जॉब घर का मिला है उनको, कसम अल्लाह की एक मर्द उनके वो जिम्मेदारी कभी उठा नहीं सकता। इतनी बड़ी जिम्मेदारी, अगर 50,000 तनख्वाह दिया जाए तो मेरे ख्याल में कम है, इतनी बड़ी जिम्मेदारी। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने औरतों को घर के अंदर रहने की बात कही है, घर के अंदर रहने की बात कही है ताकि घरों की सलाह हो सके, खानदान की तामीर हो सके। प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरत को भी जिम्मेदार करार दिया। चुनांचे मशहूर हदीस है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर एक को जिम्मेदारी दी, मर्द को भी, औरत को भी, और खास तौर पर उस हदीस में औरत का नाम लेते हैं। आपने फरमाया वल मरअतु मसूलतुन अन बै फी बैत ज़ौजिहा,
कि औरत अपने शौहर के घर में जिम्मेदार है। वहिया अल मरअतु रईयतुन फी बैत ज़ौजिहा, कि औरत अपने शौहर के घर में जिम्मेदार है। वहिया मसूलतुन अन रईयतिहा, और उनको क़यामत के दिन उनकी जिम्मेदारी के बारे में पूछा जाएगा। तो औरत भी जिम्मेदार है, बराबर की जिम्मेदारी उनको घर के अंदर शरीयत ने दे रखी है। इस वजह से औरतों का बहुत बड़ा रोल है। आइए, मैं बता रहा था कि औरतों के की कई शक्लें हैं, और सबसे बड़ी शक्ल माँ की शक्ल है। सबसे बड़ी शक्ल माँ की शक्ल है। और नेपोलियन ने कहा था कि तुम मुझे अच्छी माएँ दो, तुम मुझे अच्छी माएँ दो, मैं तुम्हें अच्छी नस्ल दूंगा। अच्छी माएँ अच्छी नस्ल का जरिया बनती हैं। तो माओं से नस्ल बनती हैं, माओं से तामीर, खानदान की तामीर होती है, खानदान की तरक्की होती है। इसी वजह से तो प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मरअत सालिहा यानी नेक औरत को दुनिया की सबसे कीमती सामान करार दिया। फरमाया व खैरु मताई दुनिया अलमरअत सालिहा, नेक औरत सबसे बढ़कर कीमती सामान है। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सआदत और खुशबख्ती की चार चीज़ें गिनाई कि अगर किसी इंसान के पास ये चार चीज़ें हैं तो समझो समझो सबसे बड़ा खुशबख्त है, सबसे बड़ा खुशकिस्मत है, सबसे बड़ा नेक बख्त है, उससे बड़ा कोई नेक बख्त नहीं है। और उन चार चीज़ों में पहली चीज़ आपने क्या फरमाया, अलमरअतु सालिहा, घर में नेक बीवी है तो वो आदमी बड़ा खुशबख्त है। तो नेक औरत नेक माँ पूरे ख़ानदान को सुधार देती है। आइए मैं आप लोगों को इस ताल्लुक़ से कुछ बातें बताऊं कि माओं का किरदार क्या होता है घर की इस्लाह के लिए, बच्चों की तामीर के लिए, उनकी तरबियत के लिए। हमने सुना है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कितने बड़े नबी थे, कितने बड़े नबी थे ईसा अलैहिस्सलाम। आप बताइए ईसा अलैहिस्सलाम की परवरिश में किसका हाथ था? ईसा अलैहिस्सलाम के अब्बा थे क्या? तो बगैर बाप के पैदा हुए थे ईसा अलैहिस्सलाम। सरासर उनकी सारी परवरिश, उनकी सारी तरबियत, उनकी सारी इस्लाह, उनकी सारी तामीर उनकी माँ मरियम के जरिए से हुई थी। और फिर नबी बने, बड़े नबी बने। ईसा अलैहिस्सलाम की परवरिश उनके माँ से होती है, मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश भी उनके माँ से होती है। अल्लाह रब्बुल आलमीन मूसा की माँ को वही करते हैं, दिल में बात डाल देते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम की अम्मी खौफ खाती है कि कहीं फिरौन का कोई जासूस आके इनके नौ मौलूद बच्चे को कत्ल ना कर दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन दिल में बात डालते हैं, डरने की खौफजदा होने की जरूरत नहीं, कहीं अंदेशा हो तो बच्चे को ताबूत में डालना और दरिया में डाल देना। और जब उनको अंदेशा हुआ तो उन्होंने अपने बेटे को लख्त जिगर को अल्लाह की फरमा बरदारी में ताबूत में डाली और दरिया में डाल दी। माँ की तरबियत मूसा अलैहिस्सलाम को वहाँ तक पहुँचाई। मुतरम हाजरीन, प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए थे, यतीम बनकर पैदा हुए थे। आपके पैदाइश से पहले अब्बा का इंतकाल हुआ था, छः साल तक माँ की तरबियत में रहे। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो अखलाक सीखे, वो तरबियत सीखे कि रब्बुल आलमीन ने आपके अखलाक की तस्दीक करते फरमाया, इन्नक लअला खुलुक़िन अज़ीम, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अखलाक के सबसे ऊँचे मकाम और मरतबा पर फाइज हैं। ये माओं की तरबियत, बच्चों को माएँ इतनी बड़ा बनाती हैं। मोहतरम हाज़रीन, अस्मा बिनत अबी बकर रदी अल्लाह तआला अन्हा का नाम आपने सुना होगा, अपने बेटे अब्दुल्ला इब्ने ज़ुबैर की किस तरह उन्होंने तालीम तरबियत की थी। और अपनी बुढ़ापे में जबकि उनकी उम्र 100 साल से भी ज़्यादा हो चुकी थी, 100 साल की एक बूढ़ी औरत अपने जवान बेटे अब्दुल्ला इब्ने ज़ुबैर को क्या नसीहत करती है देखिए। जंग हो रही है, अब्दुल्ला इब्ने ज़ुबैर की फौज शिकस्त के दहाने पर है, इनको अंदेशा है कि कहीं इनका कत्ल ना हो जाए। अपने माँ से आके मशवरा करते हैं अब्दुल्ला इब्ने ज़ुबैर। तो अब्दुल्ला इब्ने ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अपनी ये बूढ़ी वालिदा, ये बूढ़ी माँ कहती हैं कि अगर तुम हक पर हो तो तुम्हें डरने की जरूरत नहीं है। अब्दुल्ला इब्ने ज़ुबैर ने कहा, अम्मी जान
मुझे कत्ल होने से डर नहीं है, मगर अंदेशा ये है कि ये लोग मेरे दुश्मन कहीं मेरे लाश के साथ जो है लाश के साथ बेहुर्मती ना करें। तो बूढ़ी माँ ने कहा था, बेटा बकरी ज़बह कर दिया जाए तो उसे कुछ फिक्र नहीं करनी चाहिए कि उसके चमड़ा उधेड़ दिया जा रहा है या नहीं, मरने के बाद तुम्हें उसकी मरने के बाद की कोई फिक्र नहीं करनी। एक बूढ़ी माँ जोश दिलाकर अपने बच्चे को, अपने बेटे अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर को भेजती है और मैदान जंग में शहीद हो जाते हैं। हजरत खंसा के बारे में हमने सुना है, हजरत खंसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बहुत बड़ा शायरा थी, बहुत बड़ी शायरा थी, अरसल अरब कहा जाता है। उनके भाई इस्लाम लाने से पहले उनके भाई का इंतकाल हुआ, रोती रहती, अशआर कहते रहती यहां तक आंखें चली गई। वही हजरत खंसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जब इस्लाम कबूल की, मुसलमान बनी, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में हाजिर हुई तो अशआर सुनाती जाती थी। जंग कादसिया के मौके पर उनके नौजवान चार बेटे नौजवान थे कादसिया के मैदान में अपने बेटों के साथ पहुंची और जंग से पहले अपने बेटों को जोश दिलाते हुए कही, ऐ मेरे बेटों, तुमने अपनी मर्जी से इस्लाम कबूल किए हो और याद रखना तुम एक माँ के बेटे हो, एक बाप के बेटे हो। मैंने तुम्हारे मामुओं को बदनाम नहीं किया और मैंने तुम्हारे अब्बू की खयानत नहीं की। कल मैदान जंग में जाना और अल्लाह के रास्ते में शहीद हो जाना। और उनके चारों बेटे एक बाद दीगरे मैदान जंग में पहुंचते रहे और चारों शहीद हो गए। और जब उनके बेटों की, चारों बेटों की शहादत की खबर पहुंची तो उन्होंने रब्बुल आलमीन के दरबार में शुक्रिया अदा किया, अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने मुझे शर्फ दिया कि मैं चारों बेटों के, चार शहीद बेटों की माँ बनूं। ये माएँ थी, उन्होंने अपने बच्चों की इस तरह तरबियत की थी। मतलब हाजरीन, इमाम बुखारी इमाम अहमद इब्न हम्बल, इनकी ज़िंदगियां टटोलिए कि इनकी तामीर में इनकी माओं का कितना हाथ है। इमाम बुखारी, आँख चली गई थी उनकी आँख चली गई थी, वो नाबीना बन चुके थे, दोनों आँख से माजूर हो गए थे। माँ की दुआ ने, तहज्जुद के वक्त की हुई मां की दुआओं ने उनकी आंखें वापस कर दी, वो फिर बीना बन गए, देखने वाले बन गए। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अब इनकी मां की दुआओं की बरकत इस कदर दी थी, उनकी आंखों में इस कदर रोशनी अल्लाह ने भर दी थी कि चांदनी रात में उन्होंने किताब लिखी, अत्तारीखुल कबीर के नाम से उन्होंने किताब लिखी इमाम बुखारी ने, और चांदनी रात की रोशनी में बैठकर उन्होंने किताब लिखी। सुभान अल्लाह, ये मां की दुआओं की बरकत थी। अहमद बिन हम्बल के ताल्लुक से आता है, इनकी माँ तहज्जुद के वक्त उनको उठा देती और तहज्जुद के वक्त उनको मस्जिद छोड़ के आया करती। सुभान अल्लाह, ये माएँ थी जिन्होंने अपने बच्चों की इस तरह तालीम और तरबियत की। बहरहाल मैं ये बताना चाहता हूँ कि बच्चों की, ख़ानदान की इस्लाह में माँ का किरदार सबसे बड़ा हुआ करता है, माँ का किरदार सबसे बड़ा हुआ करता है। उसी तरह बीवी का किरदार भी, औरत जो बीवी की शक्ल में होती है उनका किरदार भी बच्चों की तामीर और तरबियत में बहुत बड़ा हुआ करता है। चुनांचे हम देखते हैं कि प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ढारस बंधाने में, आपको तसल्ली देने में, आपको आगे बढ़ाने में, आपकी मदद करने में, आपकी ताब का ताउन करने में खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की कोई मिसाल हमें नहीं मिलती। कारे हिरा से डरे सहमे आते हैं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे डर हो रहा है, कंबल उड़ा दो। ऐसे मौके पर खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिम्मत बताती है, कहती हैं आपको खौफजदा होने की जरूरत नहीं, कसम अल्लाह की अल्लाह आपको कभी जाय बर्बाद नहीं करेगा। आप ये काम करते हैं आपको अल्लाह कभी जाय बर्बाद नहीं करेगा। ये शौहर की इस्लाह और शौहर को आगे बढ़ाने में औरत का किरदार कितना होता है। अब देखिए हजरत उम्मे सुलैम का नाम सुने, सहाबिया हजरत उम्मे सुलैम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के शौहर मालिक इब्ने नजर थे, मगर कुफ्र पर थे, उसी हालत में उनका इंतकाल हो गया। और उनके शौहर के इंतकाल के बाद उनको बड़े बड़े अच्छे अच्छे रिश्ते आए, उनमें से एक रिश्ता हज़रत अबू तलहा का भी था। अबू तलहा का रिश्ता जब उम्मे सुलैम को आया तो हज़रत उम्मे सुलैम ने कहा कि अबू तलहा, आपका रिश्ता मैं इनकार नहीं कर सकती, आपके रिश्ते को इनकार नहीं किया जा सकता,
मगर मसला यह है कि मैं मोमिना मुआहिदा हूं, मैं दीनी औरत हूं और आप हालत शिर्क और कुफ्र में हैं। फिर उन्होंने तौहीद को समझाया, होने वाले शोहर को तौहीद समझाया और फिर उन्होंने हज़रत अबू तलहा को कुफ्र की मजम्मत और शिर्क की मजम्मत बयान की। उनके दिल में बात बैठ गई, हज़रत अबू तलहा ईमान कबूल किए और फिर हज़रत उम्मे सुलैम से उनकी शादी हुई और उनका ईमान लाना ही उनके महर के तौर पर शामिल कर लिया गया। सुभान अल्लाह, किस तरह हमारी औरतें थी शोहरों की इसलाह किस तरह क्या करती थी। मतलब हाजरीन, हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जो प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी हैं, हमारी माँ है, उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा भी शौहर की इसलाह और शौहर को मदद करने में बड़ा अहम रोल अदा की। सुलह हुदैबिया का मौका है, सन 7 हिजरी की बात है, 1400 सहाबा आपके साथ हैं, उमरा की नियत से गए हैं, मुशरिकीन मक्का दाखिल होने नहीं दिए हैं, हुदैबिया के मकाम पर वहाँ रुक जाते हैं। बहरहाल सुलह होती है और सुलह होने के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा से को हुक्म देते हैं कि आप लोग एहराम खोल दो, अपने बाल मूंड लो, अपने जानवरों को कुर्बानी कर दो, ज़बह कर दो। ये आपने हुक्म दिया, नबी सल्लम का एक हुक्म सहाबा फौरन तामील करते, मगर ये मौका था कि आपने तीन बार कहा कि अपने बालों को निकाल दो, अपने जानवरों को कुर्बान कर दो, कोई उठे नहीं। बड़े गमजदा होकर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत उम्मे सलमा के टेंट में आए, उनके खीमे में तशरीफ लाए, बड़े परेशान थे। उम्मे सलमा रज़ी अल्लाहु अन्हा ने हालात को भांप लिया और कहा, अल्लाह के रसूल क्या हुआ है? कहा, मैं इनको हुक्म देता हूँ, मेरे हुक्म मानते ही नहीं। तो हजरत उम्मे सलमा ने कहा, अल्लाह के रसूल आप यही चाहते हैं कि ये अपने बाल निकाल दे, जानवर ज़बह कर दे? कहा, हाँ बिल्कुल। तो उम्मे सलमा रज़ी अल्लाहु अन्हा ने फरमाया, अल्लाह के रसूल किसी को कुछ ना कहें, किसी को कुछ ना कहें, आप जाइए अपना बाल निकालिए, अपना जानवर ज़बह कर दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरन गए, बाल निकाले, जानवर ज़बह किए। क्या देखते हैं कि सारे के सारे सहाबा अपने बालों को मूंड रहे हैं और अपना जानवर ज़बह कर रहे हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत उम्मे सलमा के थोड़े से मशवरे ने कितनी बड़ी जो है कितना बड़ा काम मिनटों में हो गया। तो ये बीवियाँ होती हैं जो शौहरों को घर को सुधारने के लिए, शौहरों का सुधारना भी ज़रूरी है तो शौहरों को सुधारने के लिए, उनकी तामीर के लिए ये बीवियाँ बड़ी काम आती हैं। इमामुल हिंद यानी मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के ताल्लुक से आता है कि तर्जुमानुल कुरान जो उनकी तफसीर है, तो जब तफसीर लिखते घर में बैठ कर, तो उनकी बीवी ज़ुलैखा रात के 2-2 बजे तक गर्मी के दिनों में चिराग तले ये तफसीर लिखते रहते, तो उनकी बीवी जागती रहती और पंखा झूला करती थी। सुभान अल्लाह। तो बड़ों के बड़े होने में यकीनन औरतों का बड़ा हाथ रहा है, बहनों का भी बड़ा हाथ रहा है। हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन के ईमान में किसका हाथ था, किसके समझाने से इस्लाम कबूल किए थे? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ दुआ कर रहे हैं और यहाँ बहन फातिमा बिनते खत्ताब समझा रही है। फातिमा बिनते खत्ताब बहन के समझाने से हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ईमान कबूल किए। बहरहाल मोहतरम हाज़रीन, मेरा वक्त हो रहा है, मैं ये बताना चाहता हूँ कि माशरा की इसलाह के लिए, घरों की तामीर के लिए, ख़ानदान की तामीर के लिए औरतों का बड़ा रोल रहा है। ज़रूरत इस बात की है कि हम औरतों को उस काबिल बनाएं, हम औरतों को उस काबिल बनाएं कि फिर से हमारी औरतें हमारे घर बार को संभाल लें और फिर से इसलाह का काम शुरू हो जाए, फिर से तामीर और तरक्की का काम शुरू हो जाए। बड़े बड़े मुहद्दिसीन के बारे में जानते हैं कि बड़े बड़े मुहद्दिसीन इब्ने हजर अस्कलानी अलैहि रहमा, अहमद बिन हम्बल, बड़े बड़े मुहद्दिसीन के उस्तादों में औरतें भी थीं, औरतों के पास जाकर पढ़ा करते थे बड़े बड़े इमाम। तो उस माहौल को लाने की ज़रूरत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है, पाक परवरदिगार हम सबको औरतों की इज़्ज़त, उनके मकाम को समझने और हमारी औरतों को घरों की सलाह, ख़ानदान की सलाह और उसकी तामीर करने की के लिए आगे बढ़ने की अल्लाह हमें तौफीक अता फ़रमाए। आमीन। वाखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।